याद रखना, जरा एहतियात से मुंह खोलना किसी के बारे में, अल्लाह के बंदों के बारे में अपनी जुबानें जरा एहतियात से खोलना, जरा ख्याल करना। किसी गरीब के बारे में जुमले सोचकर बोलना, किसी कमजोर का मजाक उड़ाना तो माज़अल्लाह जरा होश करना, अल्लाह से डर के बात करना, इसलिए कि बड़ी जल्दी इंसाफ का वक्त आने वाला है, बड़ी जल्दी हालात बदलने वाले हैं। तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, अल्लाह लोगों के दरमियान दिन बदल दिया करता है, फिर लोगों को जगह नहीं मिलती छुपने की, रोक छुपा